नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर अर्पित जैन, स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से। और आज हमारे साथ पंकज तिवारी जी। जी सर, बताइए आपको क्या परेशानी थी। सर मुझे L5 और L4 के बीच में यहाँ प्रॉब्लम था बैक में। हाँ, कब ये से लेफ्ट थी साइड में। कब से थी ये परेशानी। सर ये लगभग 3-4 महीने हो गए। ठीक है। और क्या क्या परेशानी आपको आती थी उस समय पर। उस टाइम पे मतलब ये बेड से उठना भी बहुत प्रॉब्लम था, सोने में प्रॉब्लम थी, लेट नहीं सकते थे। अच्छा, लेटने में, हाँ, चलने फिरने में, सब में, चलने में भी प्रॉब्लम हो रही थी, बिस्तर पे करवट लेने में, सब में। करवट भी नहीं ले सकते हैं उसमें। अच्छा, तो जैसे डॉक्टर को आपने दिखाया तो क्या बोल रहे थे डॉक्टर्स। डॉक्टर्स कंटिन्यू मेडिसिन ही दे रहे थे ठीक और है। कंटिन्यू मतलब हर 15 डेज 14 डेज में डोज चेंज कर रहे थे और यही कर रहा था मैं। अच्छा, तो आपने कहाँ कहाँ दिखाया इस ट्रीटमेंट, इस परेशानी को मैंने लेके। ये स्टार्ट किया था इराक से। इराक में किया, वहाँ पे लगभग 1 महीने वहाँ पे किया। ठीक है। उसके बाद थोड़ा मूवमेंट चालू हुआ तो फिर मैं इंडिया आ गया। ठीक है। उसके बाद में फिर यहाँ इंदौर में ट्रीटमेंट चला लगभग 1 से 1.5 महीने। ठीक है। उसके बाद में फिर मैं आपके पास आया। हाँ, तो जैसे आपको अभी ट्रीटमेंट हुआ है, कैसा अब रिलीफ है। जो जो परेशानी आप पहले नहीं कर पाए अभी थे, जो आपको सब जो में नहीं कर दर्द। पा रहा था पहले, अब मैं लेटने में कंफर्ट हूँ, करवट भी ले सकते हैं आराम से, चलना फिरना वॉक भी है, सीढ़ियाँ चढ़ रहा हूँ मैं। हाँ, ये सारी एक्टिविटीज़ में कर सारी रहा हूँ। एक्टिविटीज़ आप कंटिन्यू है। हाँ, किसी में कोई दिक्कत नहीं आ नहीं रही अभी है। कोई दिक्कत ठीक नहीं। है। कैसा लगा आपको ट्रीटमेंट यहाँ का। ट्रीटमेंट अच्छा है। हाँ, यहाँ का पता कैसे चला था आपको। एक्चुअली मेरे एक फ्रेंड हैं पोरवाल जी, उनके बेटे का आपने ट्रीटमेंट किया था हेड का। उन्होंने मुझे आपका रिकमेंड किया। वो भी काफ़ी परेशान थे, हफ्ता 15 दिन से लेके घूम रहे थे उनको डॉक्टर। उसके बाद मैं आपके पास आया था, 1 वीक में उनको कंप्लीट रिलीफ मिल गया था। अच्छा, तो जैसा उन्होंने बोला होगा कि नहीं यहाँ पर ट्रीटमेंट हाँ, अच्छा है, आप exactly। जाइए, तो आपने जब ट्रीटमेंट लिया तो आपको लगा हाँ नहीं अच्छा सेम है। सेम। ठीक है, आप संतुष्ट हैं। जी जी सर, थैंक यू। थैंक यू।